हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, अगर किसी भी व्यक्ति को खांसी की प्रॉब्लम है, मतलब बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है, तो उसके लिए कौन सी ऐसी बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है, उसके बारे में आप सभी को बताने वाले हैं। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो उसके लिए डॉक्टर एडवाइस नंबर 25 करके आरएपीएल कंपनी की होम्योपैथिक मेडिसिन है। ये मेडिसिन बहुत ही बेस्ट है। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो उसके हमें 10 बूंद आधे छोटे कप गुनगुने पानी में मिक्स करके सुबह शाम लेना है। 2 टाइम लेना है और मेडिसिन लेने के बाद हमें आधा घंटा तक कुछ भी नहीं खाना-पीना है, वरना मेडिसिन ठीक से एक्ट नहीं करेगी। ये मेडिसिन बहुत ही बेस्ट है अगर सूखी खाँसी आ रही है किसी पर्सन को तो।